हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूँ मज़े में है, बढ़िया है। वेलकम बैक टू माय चैनल क्रिएटिव जोन और मैं दिगंत। जैसे कि मैं बोला था लास्ट वीडियोस में कि मुझे कीबोर्ड का भी अनबॉक्सिंग करना है। तो कीबोर्ड भी मेरा आ चुका है, जो कि एक लैपटॉप का इंटरनल कीबोर्ड है। कॉम्पैक्ट CQ40 लैपटॉप का इंटरनल कीबोर्ड है ये। आप जैसे कि देख सकते हो, ये आज ही आया है और इवनिंग को मैं ये कर रहा हूँ, इसका अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है अनबॉक्सिंग करना। कोई भी अगर इश्यूज़ वगैरह हो गया, कुछ भी हो गया, तो फिर वो सब प्रूफ के लिए भी वीडियोस वगैरह बहुत दरकार है। तो मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, बस देखते जाइए। मैं कीबोर्ड मंगवाया था, इंटरनल कीबोर्ड कॉम्पैक्ट CQ40 मेरा लैपटॉप का मॉडल है। जैसे कि आप देख सकते हैं, रैपर किया हुआ है कीबोर्ड का, और ये हो गया कीबोर्ड। ये हो गया मेरा कीबोर्ड, ब्रांड न्यू कीबोर्ड है कॉम्पैक्ट CQ40 के लिए। मैंने सर्च करके उधर इसी को ही मंगवाया था। अभी देखते हैं ये फिट होता है कि नहीं मेरा लैपटॉप में। आप इसका ग्लेज देख के बता सकते हो। देखने में तो वैसा ही लग रहा है, अभी अगर फिट होता कि नहीं वो बहुत बड़ी बात है। देख सकते हो, इंटरनल कीबोर्ड मेरा आ चुका है। आज 1 अक्टूबर संडे इवनिंग। बस ये फिट होता है कि नहीं उसके लगे तक। चलिए, थैंक यू वीडियो में बने रहने के लिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। वंदे मातरम।